हेलो मिस दिव्या जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस दिव्या जी, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। आपका फ़ोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है दिव्या जी, प्लीज़ थोड़ा सा समय निकाल के अपना फ़ोन उठाइए। दिव्या जी, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है दिव्या जी, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए। दिव्या जी, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। किसी को आपसे जरूरी बात करना है दिव्या जी, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस दिव्या जी, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन।